हेलो फ्रेंड, आपका अपना यूट्यूब चैनल फजाइल इलेक्ट्रिकल में आप लोग का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आप लोग को बताएंगे कि किस तरीक़ा से एंगल ग्राइंडर मशीन का जो आवाज़ है, साउंड प्रॉब्लम है, उसे कम कर सकते हैं। आप यहां देख सकते हैं इस मशीन में बहुत ही ज़्यादा घरघराहट है, लेकिन एक बात इसमें है कि इसका जो बैरिंग है तो नहीं ख़राब है, क्योंकि अगर बैरिंग ख़राब रहता तो मशीन आपका जाम हो जाता, लॉक हो जाता, या बहुत ज़ोर से इसका जो आगे का एडी वाशर है वो अनबैलेंस चलता। लेकिन मशीन जो है प्रॉपर तरीक़े से चल रहा है। इसमें केवल एक प्रॉब्लम है कि इसका आवाज़ बदल गया है। तो चलिए इसे किस तरीक़े से हम बनाएंगे, किस तरीके से रिपेयर करेंगे, एक एक चीज़ को आपको हम दिखाते हैं। सबसे पहले हमें करना क्या है कि इसके जो हाउजिंग है 6201 बैरिंग का, उसे आपको खोल लेना है। पेचकस की मदद से चारों स्क्रू को खोलने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रू नहीं खुल रहा है, बहुत ही ज़्यादा जाम है। तो इसे आप आसानी से खोल सकते हैं। करना क्या है कि किसी हथौड़ी या फिर टी रेंच या फिर किसी सॉफ्ट की मदद से इसके ऊपर से चोट मारना है। चोट मारने से क्या होगा, ये हल्का सा अंदर से ढीला हो जाएगा। उसके बाद पेचकस की मदद से आप इसे एक एक करके सब स्क्रू को खोल दें। इस प्रकार से स्क्रू को खोलने के बाद अब हमें करना क्या है, इस होजिंग को ऊपर की तरफ खींच लेना है। आप देख सकते हैं ये होजिंग बाहर आ गया। बेरिंग चेक करने का एक सबसे आसान तरीका है, इस होजिंग को बाहर निकालने के बाद आप मशीन को चला के देखें, तब आपको समझ में आ जाएगा कि अंदर का बेरिंग ख़राब है या फिर नहीं है। तो चलिए देखिए, हम चला के देख रहे हैं मशीन को, तो हो क्या रहा है, इसमें पूरा बिल्कुल ही स्मूथ आवाज़ आ रहा है, प्रॉपर तरीक़े से चल रहा है, ज़रा सा भी मशीन में घरघराहट नहीं है। उसके बाद हमें चेक करना है इसके होजिंग में चेक करना है कि इसका पिनियन ख़राब है या फिर इसका बैरिंग ख़राब है। आप यहाँ देख सकते हैं, जब इस बैरिंग को हम घुमा के देख रहे हैं और आगे पीछे करके देख रहे हैं तो किसी तरह का ढक नहीं है और बैरिंग प्रॉपर तरीक़ा से है। लेकिन यहाँ आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा पिनियन हल्का हल्का घिस गया है। तो आप इसे बिना चेंज किए हुए बना सकते हैं। इसे करना क्या है, अभी हम आपको दिखाते हैं। बहुत ही आसानी से आप बिना चेंज किए हुए पिनियन को बना सकते हैं। अगर पिनियन थोड़ा सा ऊपर की तरफ उड़ जाएगा, हल्का सा अगर ऊपर की तरफ उड़ जाएगा, तो ये आर्मेचर के पिनियन को पकड़ के चलने लगेगा और आवाज़ भी क्या हो जाएगा, स्मूथ हो जाएगा। तो चलिए इसे हम किस तरह से ऊपर कर सकते हैं आपको हम दिखाते हैं। सबसे पहले करना क्या है कि एक गोल पाइप ले लेना है जो होजिंग के साइज का हो। इस प्रकार से गोल पाइप लेने के बाद इस होजिंग को इस पर बैठा देना है। बैठाने के बाद ऊपर से हथौड़ी से चोट मारना है। चोट मारने से क्या होगा कि हल्का सा सॉफ्ट नीचे की तरफ घसकेगा। उसके बाद नीचे की तरफ घसकने के बाद होजिंग को उलट कर हथौड़ी की मदद से इसके मुंह में मारें। इस तरीक़े से मारने से क्या होगा कि सॉफ्ट पिनियन को ले देकर ऊपर की तरफ घसक जाएगा। इस प्रकार से पिनियन ऊपर की तरफ आ जाएगा और जब हम इसे होजिंग में फिट करेंगे, इस ग्राइंडर मशीन के हेड में फिट करेंगे, तो क्या होगा, ये आर्मेचर को पिनियन को पकड़ कर चलने लगेगा। उसके बाद साउंड का जो प्रॉब्लम है, घरघराहट का जो प्रॉब्लम है, वो ख़त्म हो जाएगा और मशीन आपका प्रॉपर तरीक़ा से स्मूथ तरीक़ा से चलने लगेगा। तो चलिए अब इसमें हम ग्रीसिंग कर लेते हैं अच्छे तरीक़े से। उसके बाद फिट करेंगे और चला के आपको दिखाएंगे कि आवाज़ कितना सुंदर हो गया और पिनियन आपका अच्छे तरीक़े से काम कर रहा है। अच्छे तरीके से स्क्रू टाइट करने के बाद तो चलिए अब हम आप इसे चला के दिखाते हैं। मशीन का आवाज़ बहुत ही स्मूथ और बहुत ही शानदार चलेगा। आप यहाँ देख सकते हैं मशीन का आवाज़ बिल्कुल ही कम हो गया,
जो घरघराहट का आवाज़ था, जो साउंड प्रॉब्लम था, वो पूरा कम हो गया और स्मूथ भी चल रहा है। इस प्रकार से अगर हल्का सा पिनियन घिसा हो तो आप इसे आसानी से बिना पिनियन चेंज किए हुए बना सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इससे आपको कुछ सीख मिला हो, तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक और कमेंट करना ना भूलें।